एक तरफ जहां लगातार गिर रहा जलस्तर गंभीर चिंता का विषय बना है हरियाणा वासियों के लिए, वही लंबे इंतजार के बाद हरियाणा में आसमान से बरसे पानी लोगों को मामूली सी राहत दी है, लेकिन उससे ज्यादा मुश्किलें बढ़ा दी हैं। बारिश की वजह से जगह जगह हुए जलभराव ने मानसून से पहले ही प्रशासन की तैयारियों की पोल खोलकर रख दी है। ऐसे में इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट भी अपनी तैयारियों के पूरा होने का दावा कर रहा है। आखिरकार लंबे इंतजार के बाद बुधवार दोपहर बाद इंद्रदेव खुश हुए तो झमाझम बरसे। मानसून की पहली बरसात ने करीब 1 घंटे तक शहर को पहले चरण में ही सराबोर कर दिया। बुधवार को मानसून की पहली बरसात 18 mm तक दर्ज की गई। तापमान भी लुढ़का और आम लोगों को गर्मी से राहत भी मिली, लेकिन शहरी इलाकों में रहने वाले लोगों की मुश्किलें पहली बरसात ने ही बढ़ा दी और जन स्वास्थ्य विभाग और नगर परिषद के दावे भी इस पानी में बह गए। जो तैयारियां 2 महीने पहले शुरू की जानी थी, वो तैयारियां इस बार 10 दिन पहले ही शुरू की गई। ये तो गनीमत रही कि मॉनसून अपने निर्धारित समय से 1 सप्ताह देरी से दस्तक दे रहा है। अगर समय पर मॉनसून आ जाता तो हालात और भी बदतर नजर आते। काफी दिनों से गर्मी काफी तेज पड़ रही थी, जिससे लोग काफी परेशान हो रहे थे। आज बहुत अच्छी बारिश हुई है, जिससे लोगों को गर्मी से राहत मिली है और आगे भी अच्छी गर्मी से राहत मिलने की संभावना है। वहीं दादरी में भी पहली बरसात ने प्रशासन की तैयारियों की पूरी पोल खोल कर रख दी। जगह जगह हुए जलभराव की वजह से स्थिति काफी विकट बनी रही और लोगों को खासी परेशानियों का सामना करना पड़ा। आज जो बारिश हुई है जिसकी वजह से ही मौसम बड़ा सुहाना बना हुआ है यहाँ पे दादरी में और जो हालांकि लोगों को काफी राहत मिली है इससे, बारिश से ओलावृष्टि भी हुई है, पर यहाँ पे प्रशासन की पोल खुल चुकी है। जगह जगह 3-4 फुट पानी भरा हुआ है, तो इससे जो नालों में जमा गंदगी थी इसका प्रशासन का जो उदासीन रवैया बना हुआ था अब सामने आ रहा है लोगों के। वहीं करनाल में इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने 27-28 जून की रात को मॉनसून आने का अनुमान जताया है, जिसको लेकर करनाल जिला प्रशासन पूरी तरह से अलर्ट हो गया है। प्रशासन ने यमुना किनारे रहने वाले गांवों के लिए अलर्ट जारी कर दिया है। अब जब भी हथनी कुंड बैराज और तजेवाला से यमुना में ज्यादा पानी छोड़ा जाएगा, तुरंत 5 लाख लोगों को SMS के माध्यम से इसकी सूचना दे दी जाएगी। तो मॉनसून का जो सीजन आने वाला है कि इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट IMD ने अभी फोरकास्ट किया है कि 27 या 28 जून की रात को मॉनसून यहां पर पहुंच जाएगा। जो प्री मॉनसून शावर आज सुबह भी हमने कुछ देखे, जिसमें कि काफी जोर से आंधी भी आई। जो यमुना के साथ लगते हमारे गांव हैं, उसमें जितने भी हमारे किसान भाई हैं, वहां के लोग जो रहते हैं, उनसे तत्पर सूचना देने के लिए हमने एक SMS का सिस्टम जो है एक जारी किया है। और यदि कोई भी किसान उस SMS सिस्टम में एनरोल होना चाहता है तो अपने गांव के पटवारी के माध्यम से, लंबरदार या चौकीदार के माध्यम से हमें सूचित कर सकता है। एक 5 लाख SMS को तुरंत रिले करने का सिस्टम NIC द्वारा यहाँ विकसित किया गया है कि जब भी हथनी कुंड बराज से या ताजेवाला से हमें सूचना मिलती है कि पानी यमुना में ज्यादा आ रहा है या कितने क्यूसेक पानी है, तो उसकी हम सूचना जो है तुरंत अपने किसान भाइयों को भी देंगे। गौरतलब है कि मॉनसून में बाढ़ आने पर सबसे ज्यादा नुकसान यमुना के साथ लगते इलाकों में रहने वाले लोगों और किसानों को उठाना पड़ता है। ऐसे में इस बार इस नुकसान से बचा जा सके, इसके लिए प्रशासन ने पहले से ही कमर कस ली है। लेकिन ये तैयारी कितनी कारगर है, इसका पता आने वाले वक्त में चलेगा। टोटल न्यूज के लिए भिवानी से इंद्रवेश दूहन, चरखी दादरी से प्रदीप साहू और करनाल से कमल मिड्डा की रिपोर्ट।